फ्रेंड्स, आज की हमारी रिव्यू है डाबर हनी टच। यह हर्बल खांसी की औषधि है। ये जल्दी आराम दिलाती है। बिना सुलाए वाले फार्मूले पर आधारित है क्योंकि इसमें अल्कोहल की मात्रा नहीं है। बहुत सारे सिरप में अल्कोहल मिलाई जाती है तो उसे लेने के बाद नींद आने लगती है। इसे लेने के बाद आप जल्दी आराम से पाएंगे और इसमें नींद नहीं आती क्योंकि इसमें अल्कोहल नहीं है। तो यह हनी युक्त आयुर्वेदिक सिरप है। इसमें तुलसी, मुलेठी एवं बनपक्सा के गुणकारी तत्वों से मिलकर बना है। और इसमें एक मुक्त हॉट सिप पैक 4 ग्राम की है जो 10 रुपए की है। इसे एडल्ट एवं बच्चों दोनों ले सकते हैं। अगर बच्चों को देना है तो 1 टीस्पून फुल 5 ml आपको 3 से 4 बार देनी है और एडल्ट को देनी है तो 2 टीस्पून फुल 10 ml 3 से 4 बार देनी है। तो देखते हैं इसमें किस चीज से मिलकर बना हुआ है। हनी रिलाइव करेगी कफ एंड थॉट इरिटेशन को। तुलसी यह एंटी ट्यूसिव है, यह खराश को दूर करती है। मुलेठी यह सौर थॉट रिलीवर है, यह खराश को दूर करेगी। और सुठी एंड बनपक्सा यह कफ को बाहर करता है और बलगम से छुटकारा लाता है। यह 100 ml की आपको केवल 99 रुपीज में मिल जाएगी। तो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आई होगी तो धन्यवाद। लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें।